हेलो, क्या हाल है भाइयों। भाई मेरे पास ये टाटा एल्ट्रोज, इसमें एक समस्या है। हुआ है ना जिनके पास एल्ट्रोज, उन्हें देखो, उन्हें पता होगी कि क्या समस्या की बात कर रहा हूँ मैं। ये देखो देखो ये आवाज़, ये इसकी एक्चुएटर मोटर में दिक्कत है। इसी की मतलब पहले भी आ गई ही दिक्कत और फिर आ गई अभी ये दिक्कत। पहले तो हमने यूँ खोल के चिपका दिया हो, वीडियो में ना दिखाई, मतलब एडजस्ट कर दिया हो बढ़िया तरीके से। इस बार मैं दिखाता हूँ इसकी परमानेंट सॉल्यूशन क्या है। मैं क्या करूँगा, इसे ऐसे ही रख के इसको प्लग हटा दूंगा उसे, हाँ फिट करके। फिर क्या है, अंदर की हवा घूमेगी बढ़िया, बाहर की नहीं आ पाएगी। लेकिन हमें अंदर की चाहिए, बाहर की नहीं चाहिए। इसे ठीक करते हैं, अब इसे खोलते हैं। देखो भाई, इसे खोलने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसे सामान इग्नोर करियो। यहाँ 3 पेज है, एक पेज ये रहा, एक पेज ये रहा, और एक पेज ये रहा, एक पेज ये रहा, 4 पेज है यहाँ। पहले ये खोलता हूँ मैं। ये तो खोल लिए भाई, इसे ये हटाना पड़ेगा। ये पेज खोलने पड़ेंगे 2। वो भाई 1 2 3 ये स्क्रू खोलने पड़ेंगे, फिर जाके कुछ होएगा। उसे तो सारे पेज खोल लिए भाई। अब इसमें नीचे से पकड़ के ऐसे लगाने पे भाई ये बाहर आ जाता। ढक धर देते हैं पीछे को। देखो ये तो खोलना आ गया भाई। मारुति की गाड़ी में तो नहीं खींच दो, नहीं खुल जावे। इसमें दे रखा हुआ सिस्टम रेडी तरीके से। फिर देखो ये होती है एक्चुअल मोटर। ये देखो उतर गया ना, ये इस पे मोटर है, ये घूमती है तो ये फ्लैप खुलता है। ये देखो ये घूमती है, ये पूरा रास्ता नहीं मिल पाता इसे, तो इसलिए कट करती है। ये इस पे घूमनी चाहिए, इस पे, तो ये फ्लैप खुलेगा, ऐसे खुलेगा। ये फ्लैप बंद होएगा, खुलेगा, बंद होएगा, खुलेगा, बंद होएगा, खुलेगा, ऐसे खुलेगा। यू उसमें घलेगा। अभी करके दिखाता हूँ, 1 सेकेंड। कुछ तो हुआ है इसमें, ये देखता हूँ 1 सेकेंड क्या हुआ है। ये देखो ये नीचे की तरफ है, ये वो है, यहाँ से मैंने जोड़ा था, यहाँ से ये हट गया है इसमें से। ये जो एडजस्टमेंट थी ना, मतलब इसके पीछे से ये थोड़ा सा और है जो यू इसमें अड़ जावे है, तो ये अड़ ना रहा, मतलब टूट गो किसी तरीके से। तो अब यू इसमें फंसा के मैंने ये प्लग निकाल दिया इसको, ताकि यू घूमे ही ना। अब यहाँ फिक्स रहे और यू सर्कुलेशन अंदर वाला ही ऑन रहे, बस इस पे ही रहे। ये वाला देखो ना तुमने, ये चीज़, ये घूमने वाला इस पे ही रहे बस, और इस पे ही रहेगा यू। तो फिर टेंशन फ्री है, बार बार ऑन ना चेंज होएगा, ना टूटेगा, ना कुछ होएगा, टेंशन फ्री। इस पे ही कर दिया मैंने, इसको यहाँ सेट कर रहा हूँ और इस क्लिप पर हटा दूँ। देखो यू लगा दिया, यू लगा दिया, और यू बटन दबाया ना, यू घूमेगा, ठीक। और या कोई यू भी टूट गो, या कोई यू एक यहाँ से टूट गो कुंदो सा। तो अब यू फ्लैप यहाँ से बंद हो भाई, यू देखो अंदर बंद होगा, ठीक है। अब यू अटको रहेगा इस पे एक क्लिप बांध दूँगा, तो ये टेंशन फ्री यहीं रहेगा, कहीं ना जावे। देखो भाई ये क्लैम्प सी कस दी मैंने, हाँ, तो थोड़ा सपोर्ट मिल गई उसे, एक्स्ट्रा पार्ट को। क्लैम्प बंद की बढ़िया तरीके से। अब ये सपोर्ट बनी रहेगी, हाँ लेना यू फिक्स हवा लेगा, मतलब यानी मतलब यहाँ से ज़्यादा ठंडक हो, वहाँ में फिर बाहर की स्मेल आ, तो इस वजह से यू कर दिया मैंने फिक्स, टेंशन फ्री। यू वो हटाई दिया मैंने जो यू इससे चले ही ना। अब कर देते हैं डैशबोर्ड बंद। लगा दिए भाई 2 पेज, 3 ये लगा रहे हैं। ओके रिपोर्ट दे इधर पेज, ओके रिपोर्ट हो चुका है ये फिट। अब देखो ये दबाया, कुछ होएगा ही नहीं, क्योंकि मैंने वो तार हटा दी और डिफ़ॉल्ट इसकी एयर अब ऐसे ही डायरेक्ट सर्कुलेट होगी, टेंशन फ्री, इसकी झंझट ख़त्म। इसकी वैसे भी कुछ खास ज़रूरत पड़ती ना हो मेरे हिसाब से तो,
ऐसी सिगरेट विगरेट पीने के काम आवे, जब सिगरेट पिए जब सर्कुलेशन बाहर का हो, वो काम मेरा है ही ना भाई, अपन करते ही नहीं वो काम। तो क्या हुआ, टेंशन फ्री, चलो बाय बाय।